खुशामदीद। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ चिकन पकौड़े की रेसिपी जो बहुत ही मज़ेदार बनती है। इसके लिए मुझे चाहिए 1 किलो चिकन और आधा कप मैंने लिया है मैदा, 3 चम्मच लिए मैंने कॉर्नफ्लोर, 1 अंडा और 1 चम्मच नमक, 1 चम्मच सुरख मिर्च, थोड़ी सी हल्दी, आधा चम्मच गरम मसाला, थोड़ी सी अजवाइन, थोड़ा सा फूड कलर जर्दे का रंग, 3 चम्मच सोया सॉस, 4 चम्मच मैंने लिए सिरके के, 3 चम्मच मैंने लिए नींबू के और 3 चम्मच साबुत सूखा धनिया, 2 हरी मिर्चें और ये थोड़ा सा हरा धनिया। सबसे पहले मैंने चिकन को धो लिया, तो उसको खुश करके उसमें सबसे पहले मैंने 1 अंडा डाला है, मैदा डाला है, कॉर्नफ्लोर डाल दिए, नमक, मिर्च, हल्दी, जर्दे का रंग, गरम मसाला और अजवाइन, ये तमाम चीजें डाल दी हैं। हरा धनिया डाल दिया है, हरी मिर्चें डाल दी हैं बारीक कटी हुई, साबुत सूखा धनिया डाल दिया है, सोया सॉस डाल दिए, नींबू का रस और ये सिरका। तमाम मसाले डाल के इसको मिक्स करेंगे और इसको रख देंगे 2 घंटे के लिए, फिर इसको फ्राई करेंगे। क्या मैंने तमाम मसाले इसमें मिक्स कर दिए हैं और इसको 2 घंटे के लिए छोड़ देंगे। इस टाइम पे आके आप नमक मिर्च भी चेक कर सकते हैं, वैसे हर चीज परफेक्ट है। मैरिनेट करते हुए 2 घंटे हो गए, अब हम इसे फ्राई करेंगे। अब हम इनको ना डीप फ्राई करेंगे। ये देखिए, इसकी कोटिंग कोई इतनी ज्यादा मोटी भी नहीं है। ये देखिए, अब हम इनको डीप फ्राई करें। तो फ्राई कर लिया है, बहुत मजे के बने हुए हैं। आप भी इनको बनाएं, ट्राई करें रमजान शरीफ में अफ्तारी के टाइम पे। मिलते हैं, आप मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज।